खाना खा लो बेटा। माँ मुझे भूख नहीं लगी है। खाना खा लो बेटा, तभी निश्चियान होगा, पढ़ेगा लिखेगा बुद्धिमान होगा। मामा मुझे भूख लगी है बहुत जैसे, मुझे खाना दे दो। चल भाग यहाँ से, जब से इसकी माँ मर गई है तब से मुझे परेशान के रख दी है। चल भाग यहाँ से। पापा मुझे भूख लगी है। अरे उस कुएं के पास एक मासूम सी बच्ची रो क्यों रही है? मुझे जाकर देखना चाहिए।